Ultratech people on work. तो ये सैंपल रखवा लिया ना? नमस्ते नमस्ते। मैं एक ट्रक तो हो गई, मैं कह रहा हूँ एक सैंपल रखवाया कि नहीं अभी? हाँ, अभी एक ही गाड़ी में से 6 का 6 क्यूब भरा जाएगा। एक ही गाड़ी में से क्यों भरोगे? सब में से एक एक भरो ना। इन लोग का सिस्टम है, कोई भी एक गाड़ी। अच्छा, वैसे नॉर्मली सब में भरना चाहिए ना। हाँ, वो ऐसा मैंने अगली बार भी बोला था, वो कहीं और तो बोले कि नहीं, कोई भी एक गाड़ी आपको लगे उसमें से एक में से 6 का 6 भरवा देंगे। सैंपल एक ही में से लेंगे। सैंपल हर गाड़ी में से लेंगे कि एक ही गाड़ी से? कोई भी गाड़ी? अरे कैसे माल गिरवा रहे हैं भाई साहब, इधर से गिराइए ना। इस साइड से आगे तो एक तरफ है तो और लंबा जाने दो। तो सैंपल एक ही गाड़ी से लेंगे लोग। There was lot of concerns in the comments, but as I discussed with the architect and the architect engineers, they were looking satisfied. बोले कि सर हर इमारत का स्ट्रक्चर अलग होता है, लोड डिस्ट्रीब्यूशन अलग होता है, so we are doing exactly what the structure engineer had designed. But thanks viewers for your valuable comments. हमको काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है आप लोग से भी। थोड़ा तो करके हटाते चले ना, तो हटाना नहीं पड़ेगा ना। जिस हिसाब से काम चल रहा है उस हिसाब से तो पूरी ये छत जो है 4-5 घंटे के अंदर ही ये फिलअप कर देंगे। कन्हैया जी जरा नीचे देख लीजिए कि कहीं लीक तो नहीं हो रहा। नीचे ओके ओके। तो नीचे 4-5 आदमी लोग खड़े हैं ये देखने के लिए कि नीचे कोई लीकेज तो नहीं है। आ रहे हैं।